नमस्कार विद्यार्थी मित्रों दवे क्लासेस यूट्यूब चैनल में आपू हार्दिक स्वागत है आजे लेवल परीक्षा मूल्यांकन द्वितीय सत्र बेहजार तेवीस चौबीस धोरण आठ विषय हिंदी तो यु अपने संपूर्ण सॉल्यूशन जुश प्रश्न एक निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न के उत्तर के लिए दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर लिखिए पहलू कंचन का अर्थ है तो जवाब आ सोना बाबा भारती ने अपनी नीच की हानि को खाली जगह की हानि पर न्यौछावर कर दिया मनुष्य मनुष्यत्व त्रीजु चूहा हाथी की लुंगी से क्या लगाएगा जवाब से तंबू कंडला क्या है जवाब से बंदरगाह रहीम मांगने वाले मनुष्य को कैसा समझते हैं मरा हुआ ब पाठ्यपुस्तक पुस्तक के आधार पर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए एक बिना डुलाए न मिले जो खाली जगह को पौन तो जवाब पंखा बीजू गांधी धाम में खाली जगह प्रजा पाकिस्तान से आकर बस गई है सिंधी त्रीजू उनके मुख से भय विस्मय और निराशा से मिली हुई खाली जगह निकल गई चीख चौथ रहीम रहीमन वे खाली जगह मर चुके जे कहू मांगन जाही नर गांधी स्मृति का स्थान खाली जगह में है आदिपुर का पहलू काला पहाड़ पर चढ़कर रेगिस्तान की झांकी करना जवाब एक अनूठा अनुभव है बीजू बाबा भारती फूले नहीं समाते थे क्योंकि सुल्तान के रूप रंग और चाल पर वे मुग्ध थे कच्छ को हम म्यूज म्यूजियम कह कह सकते हैं क्योंकि यहाँ अनेक दर्शनीय स्थानों का वैविध्य है चौथों मंजिल बहुत दूर लगती है क्योंकि अभी तो राह शुरू हुई है ड निम्नलिखित विषयों के बारे में जानकारी दीजिए किन्हीं एक पहलू तिरुपति बालाजी मंदिर यह तमिलनाडु राज्य में हिंदुओं का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है यहाँ भगवान वेंकटेश की मूर्ति है इसके दर्शन के लिए प्रतिदिन हजारों लोग आते हैं बीजू जामा मस्जिद यह दिल्ली में है ईद आदि त्योहार यही के निर्देश के अनुसार मनाए जाते हैं यहाँ के इमाम का सभी आदर करते हैं प्रश्न बे अ निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए आपके घर डाक देने कौन आता है जवाब हमारे घर डाक देने डाकिया या कुरियल वाला आता है बाबा भारती का हृदय किसके लिए अधीर हो उठा तो जवाब बाबा भारती का हृदय खड़क सिंह के मुंह से अपने घोड़े की प्रशंसा सुनने के लिए अधीर हो उठा खडक सिंह कौन था तो जवाब थे खडक सिंह अपने इलाके का कुख्यात डाकू था शास्त्री जी का जीवन दर्शन किसका प्रतिरूप था तो जवाब शास्त्री जी का जीवन दर्शन गीता के निष्काम कर्मयोगी का प्रतिरूप था ब निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो दो वाक्यों में लिखे त्रीन। शास्त्री जी देश के प्रधानमंत्री के पद पर पहुंचे उसका क्या रहस्य है क्यों तो जवाब से शास्त्री जी उन लोगों में से नहीं थे जो भाग्य के भरोसे बैठे रहते हैं और कभी अचानक सफलता प्राप्त कर लेते हैं शास्त्री जी देश के प्रधानमंत्री के महत्वपूर्ण पद पर पहुंचे उसका रहस्य उनके कर्मयोगी होने में ही छिपा हुआ है घोड़ा देखकर खड़क सिंह के मन में क्या विचार आया तो जवाब छे, घोड़ा देखकर खड़क सिंह के मन में यह विचार आया कि ऐसा घोड़ा तो मेरे पास होना चाहिए एक साधु को ऐसी चीजों से क्या मतलब बद्रेश्वर क्यों है? तो बद्रेश्वर प्रसिद्ध है तो जवाब का अति प्राचीन यात्राधाम होने के कारण प्रसिद्ध है यह जैनों के पच्चीस पुराना संगमरमर से बना जीनालय है लाल बहादुर शास्त्री जी प्रधानमंत्री के पद तक कैसे पहुंचे जवाब शास्त्री जी निरंतर कर्म में लगे रहने वाले कर्मयोगी थे अपनी इस विशेषता के कारण वे एक सामान्य परिवार से ऊपर उठकर देश के प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री के पद तक पहुंचे थे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर सविस्तार लिखिए लाल बहादुर शास्त्री पर गांधी जी के आदर्शों का क्या प्रभाव पड़ा जवाब लाल बहादुर शास्त्री का जन्म एक साधारण परिवार में हुआ था और उसी में उनकी परवरिश भी हुई प्रधानमंत्री जैसे उच्च पद पर पहुंचने पर भी वे सामान्य ही बने रहे विनम्रता सरलता सादगी और जनसेवा की भावना उनके व्यक्तित्व के अभिन्न अंग बन गई थी ये सारे गुण महात्मा गांधी के थे जो शास्त्री जी में अपने आप आ गए थे गांधी जी की तरह उन्होंने द्वार कार्यक्रम भी चलाया इस प्रकार लाल बहादुर शास्त्री पर गांधी जी के आदर्शों का गहरा प्रभाव पड़ा इस इकाई से हम लाल बहादुर जी के जीवन में कौन जीवन में से कौन कौन से सद्गुण ग्रहण कर सकते हैं जवाब से लाल बहादुर जी छोटे कद के बड़े व्यक्ति थे उनके जीवन में उनके जीवन से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें अपना कर्तव्य निष्काम भाव से करना चाहिए अपने उद्देश्य के प्रति हमारी दृढ़ आस्था हो उसे पाने के लिए हमें कर्म में लगे रहना चाहिए तथा उसके प्रति हमारा संपूर्ण आत्मसमर्पण होना चाहिए हमारे जीवन में श्रम सेवा सरलता विनम्रता और सादगी हो यह आवश्यक है हम जो कहे वही करें और अपने राष्ट्र को लाभ पहुंचाने की वृत्ति रखे इस प्रकार हम शास्त्री जी के जीवन से अनेक सद्गुण ग्रहण कर सकते हैं खड़क सिंह ने सुल्तान को कैसे प्राप्त किया तो जवाब एक दिन संध्या समय बाबा भारती सुल्तान पर सवार होकर घूमने निकले रास्ते में उन्होंने एक अपाहिज की करुणा भरी आवाज सुनी उसने बाबा से घोड़े पर रामावाला गांव पहुंचाने की प्रार्थना की बाबा ने तरस खाकर उस अपाहिज को घोड़े पर बिठा लिया और स्वयं लगाम पकड़कर चलने लगे सहसा उस अपाहिज ने झटका देकर बाबा भारती के हाथ से लगाम छीन ली और वह घोड़े को लेकर भागा वह अपाहिज और कोई नहीं डाकू खड़ग सिंह ही था इस प्रकार खड़ग सिंह ने सुल्तान को प्राप्त किया प्रश्न त्रो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए किन्हीं तीन कबीर किस तरह के व्यक्ति थे तो जवाब कबीर इस तरह के व्यक्ति थे जिसकी न किसी से दोस्ती है और न किसी से दुश्मनी तुलसीदास प्रेम और धन में से किसे महत्व देते हैं तो जवाब से तुलसीदास प्रेम और धन में से प्रेम को महत्व देते हैं विद्या धन कैसे मिलता है तो जवाब विद्या धन उसी को मिलता है जो उसे पाने के लिए उद्यम यानी कि परिश्रम करता है कुसंग किनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता कुसंग उत्तम प्रकृति वालों का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता ब निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो दो वाक्यों में लिखिए उजाले को बंदी बनाने का क्या अर्थ है तो जवाब उजाले को बंदी बनाने का अर्थ है उसे अपने अधिकार में रखना इसीलिए बिजली की रोशनी अभी धनवानों के घरों में ही दिखाई देती है गरीबों की झोपड़ियों में नहीं ज्वार कहाँ कहाँ उठा है तो जवाब एक और समुद्र में ज्वार उठा है तो दूसरी ओर कवि के हृदय में भावनाओं का ज्वार उठा है इस प्रकार समुद्र और कवि हृदय इन दो स्थानों पर ज्वार उठा है क निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर विस्तार लिखिए लोगों ने भगवान को किस प्रकार बांट लिया है तो जवाब से कुछ लोगों के भगवान मंदिर में तो कुछ लोगों के भगवान मस्जिद में रहते हैं कुछ लोगों ने अपने भगवान के लिए गिरजाघर बनाया है एक ही भगवान को लोगों ने अलग अलग ढंग से देखा है वे उनकी अलग अलग तरीके से पूजा करते हैं इस तरह लोगों ने भगवान को बांट लिया है कवि ने मनुष्य को मिट्टी का पुतला क्यों कहा है तो जवाब जे मनुष्य धरती पर जन्म लेता है वह मिट्टी में खेल खेल कर बड़ा होता है मिट्टी में उत्पन्न होने वाले पदार्थों से ही मनुष्य का पालन पोषण होता है मिट्टी उसकी माँ है मनुष्य के मर जाने पर उसका शरीर मिट्टी में ही मिल जाता है इस प्रकार मनुष्य अपने जन्म से लेकर मृत्यु तक मिट्टी से जुड़ा रहता है मिट्टी से मनुष्य की इसी अभिन्नता के कारण कवि ने मनुष्य को मिट्टी का पुतला कहा है ड निम्नलिखित काव्य पंक्तियां पूर्ण कीजिए प्रश्न चार अ निम्नलिखित मुहावरे का अर्थ लिखकर वाक्यों में प्रयोग कीजिए पहलू आंखों में चन चमक होना बीजू चैन आना मानसिक शांति मिलना तीजु लट्टू होना तो मुग्ध होना चौथु आखे गड़ाना तो जवाब आ निम्न निम्नलिखित शब्दों का लिंग परिवर्तन कीजिए बाबू तो बाबू आई अने बुढ़ा तो बुढ़िया क निम्न शब्दों के वचन परिवर्तन कीजिए गमला तो गमले माला तो मालाए ड निम्नलिखित विशेषणों का वाक्य में प्रयोग कीजिए कीजिएिवाजी वीर शिवाजी वीर पुरुष थे प्रिया। गुलाब मेरा पुष्प है निम्नलिखित शब्दों को शब्द कोश के क्रम में लिखिए अभिवादन महकना संग्राम शायर तो क्रम आवश्य पेलू अभिवादन महकना शायर अने छेलो આવશે संग्राम ई निम्नलिखित विषय पर चार वाक्य लिखिए हिंद छोड़ो आंदोलन अथवा दिए गए शब्द के उत्तर में मिले ऐसी पहेलियां कि नहीं एक तो हम अपने जवाब देई सु तो जवाब छे 1939 में विश्व युद्ध आरंभ हुआ भारतवासियों की इच्छा इस युद्ध में शामिल होने की नहीं थी फिर भी अंग्रेज सरकार ने भारतीय जवानों को सेना में भर्ती कर इस युद्ध में लड़ने के लिए भेजा अंग्रेजों को इस युद्ध में भारतीयों के संपूर्ण सहयोग की आवश्यकता थी कांग्रेस ने इसके लिए भारत में राष्ट्रीय सरकार की स्थापना की मांग की सरकार ने इस मांग को ठुकरा दिया इसके विरोध में अगस्त 1942 में गांधी जी ने करेंगे या मरेंगे का नारा देते हुए अंग्रेजों से भारत छुड़ाने छुड़े भारत छोड़ने को कहा हिंद छोड़ो आंदोलन ने ही भारत को स्वतंत्रता दिलाने की भूमिका तैयार की पहले बारिश अंबर से धरती पर आती रिम झिम रिम झिम गाती गाती दादी मेरी सागर की बाप बादल में बादल है मेरे माँ बाप पेड़ जिंदा हो पर चलता नहीं बिन मौसम के फलता नहीं छाया सबको देता कीमत कुछ नहीं लेता हूं प्रश्न निम्नलिखित विषय पर पत्र लेखन कीजिए हसमुख जोशी सत्यावीस नीलकुंज गांधी रोड राजकोट से माननीय वर्ग शिक्षक नूतन हाई स्कूल राजकोट को पांच दिनों છુટ્ટી મંજૂર પત્ર લીધતા હે તો આ પત્ર હું તમને સવિસ્તાર બતાવું છું સ્ક્રીન પર તમે જોઈ શકો છો બ निम्नलिखित रूपरेखा के आधार पर कहानी लिखकर उसे उचित शीर्षक दीजिए आप देख रहे हैं स्क्रीन पर कहानी सचिमा अथवा चतुर न्यायाधीश निम्नलिखित विषयों में से किन्ही एक विषय पर सौ शब्दों में निबंध लिखिए तो ऐतिहासिक स्थल की शहर જો તમને આ વિડીયો ગમ્યો હોય તો વિડીયોને લાઇક કરજો મારી ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરજો ધન્યવાદ